क्या तुमने कभी ये सोचा है कि ये बाइक ट्रैक्स पर 300 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड पे दौड़ती है, परंतु जब भी कोई राइडर क्रैश कर रहा होता है उसी स्पीड में, तो वो कैसे बच जाता है? चलो हम बताते हैं। असल में एक मोटोजीपी राइडर को ट्रेनिंग मिली रहती है जब भी कोई क्रैश हो जाए तो उसे कैसे गिरना है, और असली राज तो उनके सूट में छुपा होता है। उनके सूट को बनाया जाता है हाई टेंसाइल आर्मर मटेरियल से, और उनमें एयरबैग्स भी लगे होते हैं कि जब भी कोई राइडर क्रैश हो रहा हो तो 0.01 मिलीसेकंड में वो एयरबैग्स खुल जाते हैं और राइडर सेफली बच जाता है। अब तुम सब्सक्राइब कर दो।